हेलो फ्रेंड्स, आरोग्यम हेल्थ केयर सेंटर में फिर से आपका स्वागत है। मैं नीरज शर्मा, इंटरनेशनल योगा ट्रेनर एंड सुजोग थेरेपिस्ट। आज हम बात करते हैं कोल्ड एंड कफ की। कोल्ड एंड कफ आप सभी को पता ही है, मौसम के बदलाव के कारण हो जाता है, या फिर थोड़ा सा फ्रिज से ठंडा निकाल के खा लिया, या कोई ठंडी चीज़ खाने में आ जाती है तब हो जाता है, वायरल इन्फेक्शन के कारण हो जाता है। बहुत से ऐसे सिम्टम्स हैं जिसके कारण हमें सर्दी जुकाम और कफ की प्रॉब्लम को फेस करना होता है। आइए अब बात करते हैं हम ट्रीटमेंट की। सबसे पहले हम कलर ट्रीटमेंट करते हैं। जैसे हम बात कर चुके हैं कि हमारा जो हाथ है, हाथ में सुजोग के अंदर ये हमारा हाथ का अंगूठे का जो एरिया है, जहाँ ये हमारी लाइफ लाइन ख़त्म हो रही है, ये देखिए, ये हमारी लाइफ लाइन, अगर हम अंगूठे को मोड़ के देखें इस तरीके से, तो ये लाइफ लाइन के यहाँ ये पूरा टर्न होता है। यहाँ ये जो एरिया है ये हमारे लंग्स को रिप्रेजेंट करता है। मैं कलर के थ्रू आपको ये लंग्स एरिया को बना के बता देती हूँ। हमें ब्लैक कलर यूज़ करना है इस ट्रीटमेंट में। देखिए कुछ इस तरीके से। पहले हमें अपने इस अंगूठे से सेंटर की तरफ सेंटर पार्ट ले लेना है। सेंटर पार्ट के बाद हमें इस लंग्स एरिया को ब्लैक कलर से कलर कर देना है, कुछ इस तरीके से। ये ट्रीटमेंट आप दोनों हाथों में कर सकते हैं। आपको लंग्स को ड्रॉ करना है अपने हाथ में। ये हमने जो बीच में गैप छोड़ा है ये आपको छोड़ना है। कुछ लाइन का ध्यान रखें, लाइफ लाइन के ऊपर ऊपर ही आपको इसे ड्रॉ करना है। इसे पूरा काले कलर से फुलफिल कर दीजिए। जिसे भी कफ का प्रॉब्लम है या लंबे टाइम से कफ जमा हुआ है, आप इस ट्रीटमेंट को अप्लाई कीजिए दोस्तों। आप देखेंगे कि जैसे जैसे आप अप्लाई करते हैं आपको इसके रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएंगे। इसे पूरा फुलफिल करना है कुछ इस तरीके से। ये ट्रीटमेंट आप अपने दोनों हाथों में करेंगे। अगर कफ की समस्या दूर नहीं हो रही है और बहुत लंबे समय से आपको कफ का प्रॉब्लम है, हर जब भी सर्दी का सीजन शुरू होता है तब आपको कफ का प्रॉब्लम हो जाता है, तो हमें एक सर्जिकल टेप पर काली मिर्ची, ब्लैक पेपर जिसे हम कहते हैं, ब्लैक पेपर को बांट लेना है और इस तरीके से उसे पेस्ट करना है। और हमारी फिंगर्स की मिडिल जो पोर्शन है, हर एक फिंगर को 3 भागों में बांटा है, उसका जो मिडिल पोर्शन है, मिडिल पोर्शन के ऊपर आपको उसे अप्लाई कर देना है कुछ इस तरीके से। ये ट्रीटमेंट आपको आपकी 10 उंगलियों पर अप्लाई करना है, उसके मिडिल जॉइंट पर। इसी तरीके से हमें ये ट्रीटमेंट आपकी 4 उंगलियों पर अप्लाई करना है। अंगूठे के भी सेकंड पार्ट पर आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। और ये ट्रीटमेंट हम सेम दूसरे हाथ में भी अप्लाई करेंगे। कहाँ अप्लाई करेंगे? फिंगर के मिडिल जॉइंट में, मिडिल जॉइंट के पार्ट पर कुछ इस तरीके से। आप इस ट्रीटमेंट को रेगुलर कीजिए, आपको फ़र्क महसूस होना शुरू हो जाएंगे। मैं वापस रिपीट कर देती हूँ, ये ट्रीटमेंट आपको आपकी 4-5 उंगलियों पे करने हैं, मतलब कि 10 फिंगर्स पे करने हैं। और साथ ही जैसे ही आपको फ़र्क महसूस होना हो वैसे ही इस ट्रीटमेंट को आप रेगुलर करते रहिए। को सर्दी का प्रॉब्लम हो गया है और मतलब कि साथ में जुकाम की भी प्रॉब्लम है, तो पहले हम बात कर ही चुके हैं कि ये अंगूठे का जो टॉप का हिस्सा है वो हमारे नाक को रिप्रेजेंट करता है। इसमें हमें ध्यान से देखना है, एक उभार सा दिखेगा यहाँ। आप अपने अंगूठे को ध्यान से देखिए, ध्यान से देखने पर एक उभार मिलेगा, ये हमारे नाक को रिप्रेजेंट करता है। या तो आप इसके ऊपर अगर नाक बह रही है तो रेड कलर लगा दीजिए, ये हमने अपनी दूसरी वीडियो में आपको बताया है पहले। और एक सर्जिकल टेप पर अगर जुकाम है, सर्जिकल टेप पर एक काली मिर्ची लगाइए, काली मिर्ची को उस उभार के ऊपर अप्लाई कर दीजिए कुछ इस तरीके से।
इसे आप रात भर लगा के रख सकते हैं। किसे? सीड ट्रीटमेंट को। कलर को आपको मैं पहले बता चुकी हूँ कि ये दिन में वर्क करेगा, आपको इसे रात में हटाकर सोना है और कोई भी परमानेंट कलर यूज़ नहीं लेना है। जो कलर और कलर आपके हाथ से आसानी से रिमूव हो जाए वो ही आपको कलर यूज़ करना है। आज की वीडियो में बस इतना ही। इसे आप रेगुलर यूज़ कीजिए और इसका फ़ायदा आपको धीरे धीरे आपको होना शुरू हो जाएगा। मेरे चैनल्स को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। इसके साथ ही अगर आपकी कोई भी क्यूरी है या कोई भी कमेंट है तो आप प्लीज़ मुझे अपने कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखें, मुझे इंतज़ार रहेगा। थैंक यू सो मच।